दोस्तों ये एक पौधा है, इसको वसाका या बसूटी कहते हैं। ये गांव में झाड़ियों के रूप में पाया जाता है। ये देखिए कि बहुत सारी झाड़ियां यहाँ पर गांव में हो जाती हैं और ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसका यूज आयुर्वेदिक दवाइयों को बनाने में किया जाता है। इसके फूल, इसकी पत्तियां, इसके तने, जड़, कई सारी यूज़फुल चीज़ें इसमें होती हैं। जिस किसी को भी खांसी की प्रॉब्लम रहती है, जिसको सूखी खांसी आती है, बहुत ज़्यादा आती है, कई प्रकार की दवाइयाँ आप इस्तेमाल कर चुके हैं, ऐसे लोग इसके अर्क निकाल कर पी सकते हैं। इसकी पत्तियों की छाल को आप पीस कर 1 चम्मच इसका आप सुबह शाम सेवन कीजिए और आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लग रही है तो आप सेहत सूत्र को ज़रूर फॉलो कीजिए।